दोस्तों ये क्लच प्लेट है, हमने i10 कप्पा इंजन वाली 1.2 की निकाली। इसका जो पैडल था क्लच वाला बहुत हार्ड था और यहाँ पे निशान भी आ गए। इसका बैरिंग भी है वो भी ख़राब था। तो ये वाला क्लच सेट है नया डालेंगे। तो हुंडई का ओरिजिनल लेके आए, हुंडई और किया। इसकी यहाँ से फिटिंग हमने खोल ली है। हुंडई